अरे दोस्तों, मुझे ये रास्ते में क्या मिला, चलिए देखते हैं। दोस्तों ये तो पाइनएप्पल प्लांट है, आज तो मजा ही आ गया। मुझे लगता है कि ये शरारती बंदरों का काम है, ये कहीं से उखाड़ करके लाए हैं। चलिए दोस्तों, इसकी जान बचाते हैं और फिर हम लग जाते हैं काम पे, इसको किस तरीके से उगाया जाता है। तो दोस्तों उगाने के लिए सबसे पहले 4 चीजें तैयार कर लें, बालू रेत, कोकोपीट और हमारा रोड़ी का मिश्रण और हमारी सादी मिट्टी। और दोस्तों आपके घर में खाने के लिए पाइनएप्पल यानी अनानास तो लाते ही हैं, तो उसके ऊपर का जो हेड है उसे फेंके ना, वो बहुत काम का होता है। उसे थोड़ी देर पानी में लगाएं और इस तरीके से मिट्टी में उसको लगा दें। तो दोस्तों इस तरह मिट्टी में लगाने के बाद होगा क्या, ये हमारा गिरो करने लगेगा, इसमें जड़ें निकल आएंगी। तो दोस्तों इस तरीके से इसमें पानी डाल के इसे पिन्नी में पैक कर दें अच्छी तरीके से। दोस्तों ये 30 से 35 दिन के बाद हमारा प्लांट तैयार हो जाएगा और आपको फ्री